ابتدا ہے رب جلیل کے ببرکت نام سے جو دلوں کے بھید خوب جانتا ہے۔ تمام ویورز کو السلام علیکم۔ آج ہم سیر کرنے والے ہیں وسط ایشیا کے ایک ایسے ملک کی جس کے تمام ہمسایہ ممالک کے نام کے آخر میں آن آتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں نوح علیہ السلام کے کتنے بیٹے تھے؟ چنگیز خان، عمران خان اور عامر خان کا نام تو یقیناً آپ نے سنا ہوگا، لیکن کیا آپ جانتے ہیں دنیا کا سب سے پہلا خان کون تھا؟ آپ نے ترکوں کا نام سنا ہے، کیا آپ جانتے ہیں دنیا کا سب سے پہلا ترک کون تھا؟ خان، مغل اور تتار دنیا کے نقشے پر کئی ممالک پر حکومت کر چکے ہیں، اور آج دنیا کی بہت بڑی تعداد خان، مغل، تتار نسل سے تعلق رکھتی ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں تتار اور مغل جڑواں بھائی تھے؟ یہ کس کی اولاد تھے؟ اور جہنم کا دروازہ کسے کہتے ہیں؟ اور مزار قائد سے ملتی کون سی بلڈنگ ہے اس ملک میں؟ ہم بتائیں گے اس سرزمین کے متعلق وہ باتیں جن سے آج کی نئی نسل بالکل نا آشنا ہے۔ یہ سب جاننے کے لیے ویڈیو کو آخر تک دیکھنا پڑے گا۔ ہمارے چینل کے 600,000 سبسکرائبر ہونے پر ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں، اور تمام سبسکرائبر کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میں ہوں اون بلال اور آپ دیکھ رہے ہیں اسپائڈر ٹی وی۔ ترکمینستان، اس کا یہ نام دو الفاظ ترکمن اور ستان سے مل کر بنا ہے، جس کا مطلب ہے ترکمن لوگوں کی سرزمین، اور اسے ترکمانیہ بھی کہا جاتا ہے۔ محترم ناظرین، ترکمانستان بحیرہ کسپین کے مشرقی ساحل پر واقع ہے۔ اس کے شمال اور مشرق میں ازبکستان، جنوب مشرق میں افغانستان، جنوب اور جنوب مغرب میں ایران، اور اس کے شمال مغرب میں قازقستان واقع ہے۔ دوستو، آپ کو یہ جان کر جھٹکا بھی لگ سکتا ہے کہ اس ملک میں 1993 سے 2030 تک بجلی، گیس، پانی بالکل فری ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کئی لوگ سارا سال گھر کا چولہا بند نہیں کرتے کہ کہیں ماچس کی تیلی نہ جلانی پڑ جائے۔ ترکمینستان کے 5 صوبے ہیں۔ رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑا صوبہ بلخان ہے، اور آبادی کے لحاظ سے سب سے گنجان صوبہ ماری ہے۔ ملک میں 85% ترکمانی نسل کے لوگوں کی ہے۔ اس کے علاوہ 5% ازبک، 4% رشین اور 7% دیگر نسلوں کے لوگوں کی ہے۔ ملک میں اوسط عمر 71 سال ہے۔ ترکمینستان کے لوگ بہت قوم پرست اور اپنی تاریخ سے جڑے ہوئے ہیں، لیکن سوویت یونین کے دور کو انہوں نے اپنی تاریخ سے حرف غلط کی طرح مٹا دیا ہے۔ آج یہ اس کا ذکر بھی کرنا پسند نہیں کرتے۔ ترکمینستان میں اوغوز خان کی بڑی تکریم کی جاتی ہے، یہاں تک کہ اس کے کرنسی نوٹوں پر بھی اوغوز خان کی تصاویر چھاپی جاتی ہیں۔ روئے زمین پر ہر رنگ، نسل، مذہب، ذات، برادری، قبیلوں کے انسان اولاد آدم ہیں، جنہیں اللہ نے مٹی سے پیدا کیا، جن کی نہ ماں تھی اور نہ ہی باپ۔ ابو البشر آدم علیہ السلام کے بیٹے شیس علیہ السلام، ان کے بیٹے آنوش یا انوس، ان کے بیٹے کینان، ان کے بیٹے میخائل قوم کے سربراہ بنے۔ میخائل کے زمانے میں انسانوں کی آبادی بڑھ گئی تھی۔ میخائل نے لوگوں کو حکم دیا کہ زمین میں منتشر ہو جائیں، اور جہاں مناسب جگہ ملے وہاں اپنے رہنے کی جگہ بنائیں۔ اس طرح انسان مختلف علاقوں میں پھیل گئے۔ میخائل 920 سال کی عمر کے بعد اپنے بیٹے بردی یا یارد کو جانشین مقرر کر کے دار فانی سے کوچ کر گئے۔ ان کے بعد اخنو یا حنوک ان کے جانشین مقرر ہوئے۔ عربی میں ان کو ادریس علیہ السلام کہتے ہیں۔ اللہ نے ان کو نبوت عطا کی۔ ان کے فرزند متشلح یا متوسلح سربراہ بنے۔ متوسلح کے بعد لامخ یا لامک، جنہیں لمک بھی کہا جاتا ہے، نے جگہ سنبھالی، اور لامخ کے دنیا سے گزرنے کے بعد نوح علیہ السلام نے باپ کی جگہ سنبھالی۔ نوح علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے پیغمبر تھے۔ آپ نے تقریباً 900 سال تک لوگوں کو اللہ کی طرف بلایا، مگر آپ کی قوم کا جواب یہ تھا کہ آپ بھی ہماری طرح عام انسان ہیں، اگر اللہ کسی کو بطور رسول بھیجتا تو وہ فرشتہ ہوتا، اور اس میں سے صرف 80 لوگوں نے ان کا دین قبول کیا۔ نوح علیہ السلام تمام رسولوں میں سب سے پہلے رسول تھے جنہیں زمین پر مبعوث کیا گیا۔ نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کے لیے عذاب کی بد دعا فرمائی۔ آپ کو رب نے ایک کشتی بنانے اور اس میں اہل ایمان اور ہر چرند پرند کا ایک جوڑا رکھنے کو کہا۔ جب سب لوگ کشتی میں بیٹھ گئے تو رب کے حکم سے زمین کے سوتے پھوٹ پڑے۔ اس کے ساتھ ہی مسلادھار بارش شروع ہو گئی، زمین پر پانی بھرنے لگا۔ نوح علیہ السلام کی کشتی پانی میں تیرنے لگی۔ پانی بڑھا تو نوح علیہ السلام نے دیکھا ان کا بیٹا پانی میں ڈوبنے لگا۔ شفقت پدری نے جوش مارا۔ آپ نے اسے آواز دی، اب بھی آ جاؤ تاکہ اللہ کے عذاب سے بچ سکو، مگر اس نے جواب دیا، تم جاؤ، میں کسی پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ کر اپنی جان بچا لوں گا۔
दुनिया के नाफरमान और सरकश लोग इस सैलाब में फना की घाट उतर गए और नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जोदी पहाड़ की चोटी पर जाकर ठहर गई, जिसमें सिर्फ हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले कश्ती में महफूज रहे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने तीनों बेटों को बुलाकर फरमाया, तुम तीनों अपने अहल के साथ अलग अलग मुमलिकतों में जाकर आबाद हो जाओ और जब तुम्हारी नस्ल बढ़ जाए तो इस जगह को अपना मस्कन बना लेना। ये कहकर हाम को सरजमीन हिंद की तरफ भेजा, साम को अरब की तरफ रवाना किया। याद रहे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी सामी नस्ल से ताल्लुक रखते थे। याफिस को कुतुब शुमाली की तरफ आबाद होने के लिए रवाना किया। मोहतरम नाजरीन, जाइएगा कहीं नहीं, वीडियो के अगले हिस्से में बहुत ज़बरदस्त मालूमात आने वाली है। तुर्कमेनिस्तान का दारुल हुकूमत अशकाबाद है, हर तरफ संगमरमर की खूबसूरत सफ़ेद इमारतों का शहर जिसे अशक आबाद भी कहते हैं, और ये मुल्क का सबसे बड़ा शहर भी है और मुल्क की 25% के करीब आबादी दारुल हुकूमत में रहायश पजीर है। कोई शक नहीं, तुर्कमेनिस्तान खूबसूरत मुल्क है, लोग साफ सुथरे और नफीस हैं और इनकी नफासत अशक आबाद की सफाई सुथराई से झलकती है। मजाल है जो पूरे शहर में आपको गंदगी नजर आ जाए। इसी शहर में सेंट्रल एशिया की सबसे बड़ी मस्जिद कैपचक मस्जिद है और इसे तुर्कमान बाशी रूही मस्जिद के नाम से भी जाना जाता है। 2008 से मुल्क में शरा ख्वानगी 100% तक पहुंच चुकी है। आप पूरा मुल्क घूम लें, आपको सफ़ेद गाड़ियां, सफ़ेद बिल्डिंग और 8 कोनों वाला सितारा ज़रूर नज़र आएगा। मोहतरम नाजरीन, आपने जहन्नम का दरवाज़ा या डोर टू हेल के बारे में अजीबो गरीब कहानियां सुनी होंगी। तुर्कमेनिस्तान में 69 मीटर कुतर और 30 मीटर गहरा एक घड़ा है और लोग कहते हैं इसका पर पाटा हुआ है, यानी इसका कनेक्शन जहन्नम के साथ डायरेक्ट हुआ है, लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल बरअक्स है। सुबह अखाल के गांव दरवाज़ा में कुदरती गैस का एक मैदान है। 1971 में गैस के इस कुएं में ड्रिलिंग के दौरान एक हादसा हो गया और माहरीन ने आग लगा दी जो पिछले 48 साल से मुसलसल जल रही है और पिछले 5 सालों में 50,000 के करीब सियाह यहाँ का दौरा कर चुके हैं और ये इलाका अब सियाहती मुकाम में तब्दील हो चुका है। 2004 में तुर्कमान बाशी ने न्यूज़कास्टरों को मेकअप करने पर पाबंदी आयद कर दी थी क्योंकि इनके लिए मर्द और ख़वातीन न्यूज़कास्टर में फ़र्क करना मुश्किल हो गया था। मुल्क की 15% आबादी सनत, 40% ज़रात, 18% सरकारी मुलाजमीन, 20% के करीब छोटे मोटे कारोबार से वाबस्ता हैं। मोहतरम नाजरीन, ये बात भी दिलचस्पी से खाली नहीं कि मुल्क के 90% कारोबारी अफराद को कारोबार करने में हुकूमत ने मदद फराहम की है। मुल्क में पुलिस वाले मौजूद हैं लेकिन ट्रैफिक सिग्नल की खिलाफ वर्जी कोई नहीं करता। जिस तरफ जाएं हर तरफ सफ़ेद बुराक पत्थरों से भरी बुलंद इमारतें, दरो दीवार पर सुनहरी धात से किया गया आरायशी काम ऐसे दिखाई देता है जैसे किसी बादशाह का महल, लेकिन इसके बावजूद ये सब ऐसे लगता है जैसे अलफ लैलवी दास्तानों का सोया हुआ शहर, जैसे कोई वम्पायर शहर में तबाही फैला गया हो। सड़कों पर ट्रैफिक इंतहाई कम है, बहुत सारी खूबियों के बावजूद अशक आबाद शहर की सड़कों, चौक चौराहों, गलियों और इमारतों में जिंदगी की रौनक दिखाई नहीं देती जो आपको कराची, इस्लामाबाद या अमृतसर जैसे शहरों में दिखाई देती है। और बहुत से लोग इसे दुनिया का दूसरा शुमाली कोरिया कहते हैं। सूरज गुरूब होते ही शहर बकाए नूर बन जाता है। तुर्कमेनिस्तान में सिगरेट पीना भी जुर्म है, ये अलग बात है कि बाज़ गैर मुल्की पुलिस से आँख बचा कर तम्बाकू नोशी कर लेते हैं, लेकिन पूरे मुल्क में आपको सिगरेट फरोख्त करने की कोई दुकान नज़र नहीं आती। मुल्क में 3-4 टेलीविज़न चैनल हैं, हर चीज़ की तरह वो भी हकूमत की ही मलकियत है। ऐसी बहुत सी सहूलियात, आसाइशें, अयाशियाँ जो हमें अपने मुल्क में आसानी से मुयस्सर हैं, लेकिन तुर्कमेनिस्तान में इनका तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। दुनिया में गैस के सबसे ज़्यादा ज़खायर रखने वाले मुल्कों में 6 नंबर और कपास पैदा करने वाले मुल्कों में 9 नंबर पर आने वाले मुल्क में रेलवे का बेहतरीन निज़ाम मौजूद है, अपने तमाम हमसाया ममालिक के साथ बजरिया ट्रेन मुंसलिक है और सफ़र का सस्ता तरीन जरिया भी, और मुल्क में 26 हवाई अड्डे हैं जो आइंदा कई दहाइयों की ज़रूरियात के लिए काफ़ी हैं। नूह अलैहिस्सलाम के बेटे याफिस वालिद के हुक्म के मुवाफिक जोदी पहाड़ से निकल कर ईतल और याजीक दरिया के किनारे आबाद हुए। 250 साल वो वहाँ जिंदा रहे। याफिस के 8 बेटे थे, बड़े बेटे तुर्क को जानशीन बनाया और बाकी भाइयों को इसकी अतात करने की वसीयत की। इसको याफिस ओगली भी कहते हैं। तुर्की से लेकर सेंट्रल एशिया की तमाम अकवाम तुर्क बिन याफिस की नस्ल से हैं।
चादर के खेमे तुर्कमेनिस्तान किर्गिस्तान में आम नजर आते हैं इसी की ईजाद थी। तुर्क का बड़ा बेटा तोतक जानशीन मुकर्रर हुआ। तोतक ने अपना जानशीन अमलीजा खान को किया। मोहतरम नाजरीन, यही दुनिया का पहला खान कहलाया। आज दुनिया में जो भी खान है इसका जद्दे अमजद अमलीजा खान है। अमलीजा खान का जानशीन बाकवी, बाकवी का जानशीन गोग, गोग का जानशीन अलुंजा खान। अलुंजा खान के दो जुड़वा बेटे हुए, ततार और मुगल। अलुंजा खान ने मरते वक्त अपनी सल्तनत के दो हिस्से करके बेटों में तकसीम किए। बाप की वफात के बाद ततार और मुगल अपने अपने मुल्क में बादशाह हुए। मुगल ने बड़े बेटे कुर्रा खान को तख्त नशीन करके आखरत की राह ली। कुर्रा खान के एक बेटा पैदा हुआ। उस बच्चे ने पैदा होने के बाद 3 रोज तक अपनी माँ का दूध नहीं पिया। हर शब वो नौमौलूद बच्चा वालदा के ख्वाब में आता और कहता, ऐ माँ तौहीद परस्त हो जा, ईमान ना लाई तो मैं भूखा प्यासा मर जाऊंगा, लेकिन तेरे दूध को मुंह न लगाऊंगा। माँ से बच्चे का दर्द देखा ना गया और वो वहदउला शरीक पर ईमान ले आई। इसके बाद इस बच्चे ने माँ का दूध पीना शुरू कर दिया। इस बच्चे का नाम अगोस खान रखा गया। अगोस खान ने अपनी कौम को शिर्क की तारीकियों से निकाला। बाद में अल्लाह ताला ने उसे चीन, तिब्बत, तुर्की, नेपाल और सेंट्रल एशिया के बहुत बड़े रकबे तक हुकूमत अता की। अगोस खान की नस्ल आज तुर्कमेनिस्तान में आबाद है। तुर्कमेनिस्तान का डायलिंग कोड +993 है। इंटरनेट डोमेन नेम TM है। बहिरे कैस्पियन के किनारे वाके शहर देखिस्तान में 10वीं सदी के बने टावर और वस्त एशिया की सबसे पहली मस्जिद भी वाके है। मुल्क की करंसी तुर्कमानी मनात है, जो पाकिस्तानी 44.50 रुपयों और इंडियन 20.41 रुपयों के बराबर है। 488,100 स्क्वायर किलोमीटर रकबे के साथ ये दुनिया का 54वां बड़ा मुल्क है। इसका फ्लैग सब्ज जमीन, वाइट 5 सितारों वाला हिलाल और लेफ्ट साइड पर रेड कलर की पट्टी पर नक्शो नगार यहाँ की सकाफत की तरफ इशारा करते हैं। अशकाबाद नेशनल म्यूजियम में 133 मीटर ऊंचा फ्लैग पोल दुनिया के ऊंचे तरीन फ्लैग में से एक है। अबू नसर फाराबी मुस्लिम दुनिया के अजीम साइंटिस्ट थे। इनका ताल्लुक भी तुर्कमेनिस्तान में फाराब नामी इलाके से था। उमर ख्याम को हम रहती दुनिया तक नहीं भूल सकते, क्योंकि आज जो कैलेंडर हम इस्तेमाल करते हैं इसी साइंटिस्ट की मिर्व में मौजूद लेबॉरेटरी में की गई तहकीक का नतीजा है। रियाजी को साइंस की माँ कहा जाता है। अगर रियाजी में से सिफर का हिस्सा निकाल दें तो पूरा इल्म रियाजी धड़ाम से नीचे आ गिरेगा। मैथमेटिक में जीरो का तसव्वुर देने वाले मूसा अलख्वारज्मी तुर्कमेनिस्तान और उज़्बेकिस्तान के सरहदी इलाके से ताल्लुक रखते थे। मोहतरम नाजरीन, तुर्कमेनिस्तान और पाकिस्तान की तारीख में मजहब, सकाफत और रूहानियत समेत बहुत कुछ मुश्तरक है। यहाँ तक कि उर्दू तुर्कमन जबान में 8,000 अल्फाज भी मुश्तरक हैं। तुर्कमेनिस्तान को सबसे पहला तस्लीम करने वाला मुल्क पाकिस्तान था। पाकिस्तान से 1,308 किलोमीटर दूर होने के बावजूद इसका टाइम जोन पाकिस्तान के साथ है। ख्वारज्म और तुगरल के तारीख में छोड़े गए नकूश के बारे में अच्छी तरह से आप जानते हैं। इनका ताल्लुक भी तुर्कमेनिस्तान से था। पाकिस्तान की बहरिया में एक जहाज PNS तुगरल भी सलजोकी बादशाह तुगरल के नाम से मंसूब है। आर्थीन सल्तनत और गंदारा तहजीब में बहुत ज्यादा मुमासलत पाई जाती है। मुल्तान में की जाने वाली काशीकारी आपको अशकाबाद की दुकानों में भी नजर आएगी। कराची रफीक सेंटर में हाथ से बुने हुए कालीनों की मार्केट के ताजर तुर्कमेनिस्तान में रिश्तेदारियां आज भी कायम रखे हुए हैं। आपको ये सुनकर हैरत होगी, बाबाई कौम के मज़ार का डिज़ाइन तुर्कमेनिस्तान के शहर मिर्व में मौजूद सुल्तान संजर के मज़ार से बहुत ज़्यादा मिलता जुलता है। देखने से ऐसा लगता है कि जैसे इसी डिज़ाइन में मामूली तब्दीली के बाद कायद का मज़ार तमीर किया गया। कायद अजम वो वाहिद गैर मुल्की हैं जिन्हें ये एज़ाज़ हासिल है कि उनकी तस्वीर तुर्कमेनिस्तान के डाक टिकट पर शाया हुई। नीसा पार्थीन सल्तनत का एक अहम तरीन शहर था, जो एक दहाई कबल मसीह आने वाले जलजले से तबाह हो गया था। नीसा के किले के खंडरार यूनेस्को का आलमी सकाफती विरसा है। मिर्व शहर के बारे में कहा जाता है ये 4,000 साल पहले आबाद हुआ और माहरीन आसार कदीमा का ख्याल है हिंदू मजहब का आगाज इसी शहर से हुआ था और हिंदू मजहब के मानने वालों का ख्याल है ये दुनिया का सेंटर है। ये 12वीं सदी में इस्लामी दुनिया का सबसे बड़ा शहर था। तुर्कमेनिस्तान की कुल आबादी 2019 के एक अंदाजे के मुताबिक 58 लाख के लगभग है और आबादी के एतबार से दुनिया में 117वें नंबर पर शुमार होता है। याद रहे, दुनिया के सैकड़ों शहरों की आबादी तुर्कमेनिस्तान से ज्यादा है। इसके फी किलोमीटर पर सिर्फ 11 अफराद आबाद हैं।
माजी में कंवारी लड़कियों की काबिलियत जांचने के लिए उससे कारपेट बनवाया जाता था कि वो कितनी महारत से बनाती है। कोगीतांग रिजर्व डायनासोर के नक्शों के लिए दुनिया भर में मशहूर है। ये इसकी चट्टानों पर नक्श हैं जो इस बात की तरफ इशारा करते हैं जहां पहले डायनासोर रहते थे। मुल्क की सबसे ऊंची इमारत म्यूजियम ऑफ न्यूट्रलिटी की है जो 90 मीटर बुलंद है। मुल्क की अक्सरियत मुसलमान है जो आबादी का 90% है और मुल्क में 8% मसीहत के फिरके ईस्टर्न आर्थोडॉक्स हैं और 2% दीगर मजाहिब के पैरोकारों की है। तुर्कमान सुन्नी मुसलमान हैं लेकिन वो खित्ते के पेशतर खाना बदोशों की तरह ढीले ढीले इस्लाम पर चलते हैं। तुर्कमेनिस्तान के बारे में लोगों को ज़्यादा मालूमात ना होने की वजह से सियाहत का शोबा जवाल पजीर था, लेकिन अब हुकूमत बड़ी तेज़ी से वीज़ा पॉलिसी में नरमी करती जा रही है। अब आप किसी भी रजिस्टर्ड कंपनी से वहां का वीज़ा बड़ी आसानी से हासिल कर सकते हैं। तुर्कमेनिस्तान की खुराक में रूसी असर और सूख जाहिर होता है और दरामद शुदा अशिया ज़्यादा कीमत पर दस्तयाब होती हैं, लेकिन तुर्कमन खाने आमतौर पर रवायती ही रहते हैं। ज़्यादातर खाने के साथ सब्ज चाय, जिसे मुकामी ज़ुबान में केक कहा जाता है, वो ज़रूर पिया जाता है। तुर्कमेनिस्तान में सदारती जमहूरी निज़ाम नाफिज है और मौजूदा सदर गुरबान गुली बुर्दी महमदोफ 98% वोट लेकर 2017 में तीसरी दफ़ा सदर मुंतखब हुए हैं। मोहतरम नाजरीन, हम आपको बताते चलें, यहाँ व्हाट्सएप, फेसबुक और इस जैसी दूसरी सोशल मीडिया की आज़ादियों का कोई तसव्वुर नहीं। मुल्क में इंटरनेट फ्राहम करने वाली सिर्फ एक ही कंपनी है और वो भी सरकारी कंपनी है, और ज़्यादा से ज़्यादा 10 GB डाटा सिम दस्तयाब है। इसकी कीमत भी 100 अमरीकी डॉलर है जो पाकिस्तानी 16,000 रुपये से भी ज़्यादा बनते हैं, और पूरे मुल्क में इंटरनेट की रफ्तार कछुए की रफ्तार से कुछ ही बेहतर है। तुर्कमेनिस्तान अच्छा मुल्क होने के बावजूद शहरियों को बहुत सी पाबंदियों का सामना है। तुर्कमेनिस्तान में अखाल टेक नामी घोड़े को दुनिया का सबसे खूबसूरत हॉर्स माना जाता है और इसे दुनिया की नायाब तरीन नस्ल में शुमार किया जाता है। 11वीं सदी में इस इलाके पर सलजोक तुर्क हुकूमत करते थे। गेंगेज खान के मंगोलों ने 13वीं सदी में इस ज़मीन को फतह किया। 2 सदियों तक वो गालिब रहे, यहाँ तक कि 15वीं सदी के आखिर में उज़्बक पर हमला करके उन्हें माजूल कर दिया। 19वीं सदी से पहले तुर्कमेनिया 2 हिस्सों में बंट गया, एक हिस्सा खानाते आप खेवा और दूसरा खानाते आप बुखारा कहलाने लगा। 1922 में सोवियत यूनियन ने इस पर कब्जा कर लिया और ये सोवियत यूनियन का सबसे गरीब तरीन मुल्क था। सोवियत इतिहाद को अफगानिस्तान में शिकस्त के बाद अगस्त 1990 में तुर्कमेनिस्तान ने अपनी खुद मुख्तारी का ऐलान किया। 21 दिसंबर 1991 को दीगर सबका सोवियत रियासतों के साथ मिलकर दौलत मुश्तरका का आज़ाद रियासत का रुकन बन गया। प्रेसिडेंट सुपर मार्ट नियाजोव, जिसे तुर्कमान बाशी यानी तमाम तुर्कमनों का कायद भी कहा जाता है, पहले ताहयात सदर बन गए। मोहतरम नाजरीन, ये थी आज की वीडियो। मिलेंगे फिर किसी नई वीडियो के साथ। अल्लाह हम सब का हामी नासिर हो।